हेलो दोस्तों, मैंने कुछ दिनों पहले ऑनलाइन पे एक पैरोट ऑर्डर किया था जो आज मुझको डिलीवरी दे के गया है। मेरे पास पहले से ही एक मेल पैरोट था, उसके लिए मैंने फीमेल पैरोट ऑर्डर किया था जो आज आ गया है। तो इसको अभी अनबॉक्सिंग करेंगे हम। तो अभी इसको खोल के देख रहे हैं कि कैसा है पैरोट। और आपको भी अगर पैरोट चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उससे आप ऑर्डर कर सकते हो। ज़्यादा नहीं, 2000 रुपया लगेगा एक पैरोट का। तो देखो, मेरा मेल जो पैरोट है वो आ रहा है देखने के लिए, साउंड सुन के कि क्या क्या है, देखने के लिए आ गया है। तो अभी इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे। तो देखो, ये फीमेल पैरोट है जो सेहत में अच्छा है। इसका प्राइस है 2000 रुपया जो मुझको पड़ा था ख़रीदने के लिए। और वो भी देख रहा है कि क्या है। तो उसके लिए हम लेके आए एक फीमेल पैरोट। जो मेरा जोड़ी जो था वो अभी पूरा हो गया है और अभी दोनों एक साथ ही रहेगा। तो देख सकते हो अभी पैरोट भूखा है। तो चलो इसको अभी खाना खिलाते हैं और वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अलविदा।